सो फाइनली गाइज मैं इसका पूरा अच्छे तरीके से कंप्लीट वायरिंग कर दिया हूँ और पूरा फिनिशिंग के साथ मैं किया हूँ। आप लोग देख सकते हो पूरा मतलब कि अच्छे तरीके से जहाँ पे जिप टाई लगाने का जरूरत है वहां पे मैं लगा दिया हूँ। तो चलिए अब इसका जो ऊपर का पैनल है वो लगा लेते हैं और मैं आपको सीधा इसका जो है कि साउंड टेस्टिंग दिखाता हूँ।